राम राम भाई सारा ने आज थारा भाई द मैकेनिक लव गुरु चैनल पर आ गए हो भाई तुम सारे। तो आप आज बताओगे हमें कि घर पे ही बाइक की ड्राइव चैन टाइट कैसे करें। सबसे पहले तो भाई हम ये कपलिंग दिख रही है आपको रबड़ वाली, इसको इसके गुटके कैसे पकड़ के पीछे की तरफ सार खींच लेंगे। और जो आपको दिख रहा है घिसा हुआ है, इस पे चैन लगी हुई है भाई जी, देखो ये चैन भी इस पे गिरी हुई है, यहाँ तक होनी चाहिए भाई चैन। तो आपको बताते हैं सबसे पहले क्या खोलना है। पहले तो 10 की गोटी लेके टी या कोई भी जो सौदा लेंगे, सामान ले लेंगे, टूल वगैरह, उससे हम इसको खोल लेंगे। एक नट ये होता है और एक नट ये होता है। हमें नीचे वाला टप्पा निकालना है जिसमें हमारी चैन दिख सके, हमें चैन गार्ड नहीं खोलना है पूरा। ये जैसे हमारा ये एक नट ये है, ऐसे छोटे छोटे नट निकलेंगे भाई, इसमें एक नट ये खोल लेंगे। हम घर पे ही बाइक की चैन टाइट करते हैं, घर पे ही सर्विस कर लेते हैं भाई, सारा काम घर पे ही हो जाता है। ये दो नट हमारे खुल गए हैं दोस्तों, देख लो ये दो नट खुल गए हैं। और एक नट और है भाई इसमें, ये वाला नट और है, इस नट को भी हम ऐसे खोल लेंगे यहाँ से। इसको एक नट ये निकलेगा, 3 नट है भाई जी। तो जैसा कि आप देख रहे हो दोस्तों, हमने ये 3 नट खोल लिए, 1 2 और एक यहाँ पे एक 3 नंबर का नट होता है, ये भी 10 नंबर का। इसको हम थोड़ा सा पीछे ऐसे खींच लेंगे और इसको ये पत्तियाँ होती है, इसको ऐसे चौड़ी खोल के और इसको नीचे से हम ऐसे निकाल लेंगे ताकि हमारी कोई दिक्कत ना हो। ये देखो दोस्तों, इसमें क्या कुछ गिरा हुआ है, कचरा वचरा, इसको भी निकाल लेंगे। इसमें भी कचरा बहुत है दोस्तों, देख लो सूखा पड़ा है बिल्कुल। इसमें भी तेल देखो, आपको दिख रहा होगा, दिखा भाई कैमरामैन, जो ये आपको ये जीरी दिख रही है नीचे, ये चैन लगी हुई है, देखो इतनी लूज चैन है भाई, देख लो आप खुद ही देख सकते हो, इतनी लूज चैन भाई आज तक किसी की भी नहीं हो सकती भाई, कोई भी। मतलब हमारा तो भाई करने का, मेरा भाई लेके जाता है भाई बाइक को। ये देखो भाई इतनी लूज चैन है भाई, आप भी देख सकते हो खुद। ये तो ऊपर बॉडी भी टच हो रही है भाई, अपने आप ही टच होगी। ये देख लो भाई, ऐसा काम कर रखा है जैसे एक कड़ी निकल जाए। चलो इसको टाइट करते हैं भाई हम। ये देख रहे हो दोस्तों आप, जैसे कि इसमें देखो ये इसमें निशान होते हैं, ठीक है दोस्तों, और इस पे भी एक निशान होता है। इस पे ध्यान से देखोगे कट होता है इस नट की पहल पे, ये ना कट, तो इस कट से पता लगता है कि इस वाले दत्ते पे 2 वाले लंबा दत्ता है, इस पे 2.5 पे है चैन, और इधर भी कट होता है दोस्तों, आपको दिखाएंगे बाद में। पहले हम सबसे पहले क्या करेंगे, इस 24 नंबर के नट को 24 नंबर के पन्ने के साथ लूज कर लेंगे ऐसे। ठीक है दोस्तों, फिर हमें क्या करना है, 17 नंबर का पन्ना ले लेना है और इधर से इस साइड दिखा भाई कैमरा, और इधर से भाइयों में जो ये नट है, ये वाला जो नट दिखाई दे रहा है आपको, ये वाला, इस डिब्बी पे 17 का पन्ना लगा लेना है और इसको हथेली के साथ ऐसे लूज कर लेना है दोस्तों। ये देखो दोस्तों, मैंने इसको लूज कर लिया, अभी थोड़ा सा हल्का सा टाइट था लेकिन सही था। तो देखो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा, हमने ये नट भी लूज कर लिया है और इधर से हमने ये नट भी लूज कर लिया है, ये वाला नट भी लूज कर लिया है। और हमें क्या करना है, 10 की गोटी है पन्ना के साथ, 12 के पन्ने के साथ लेंगे हम फिलहाल इसको, 12 की गोटी नहीं है तो 12 के पन्ने के साथ हमें 12-13 का पन्ना ऐसे इसको हम टाइट कर लेंगे ऐसे। ये देखो आप जैसा कि देख रहे हो, आप देखोगे ध्यान से तो आपको ये पीछे सरकती हुई दिखेगी। ये देखो दोस्तों, चैन की तरफ ध्यान दो, चैन भी टाइट हो रही है दोस्तों, देखो ध्यान से एक बार, बिल्कुल ध्यान से देखोगे तो ये देखो चैन पे ही फर्क पड़ रहा है। ठीक है दोस्तों, ये हमारी देखो इतनी प्ले थी, ज़्यादा प्ले थी, अभी टाइट हो चुकी है। अब हम इधर का भी टाइट करेंगे, दिखा भाई कैमरामैन, इधर का भी ये दिखा भाई। ये देखो दोस्तों, इधर भी ये मार्क हैं और ये आपको ये निशान दिख रहा होगा, इस पे भी ये है। अब हम इसको भी टाइट करेंगे थोड़ा। ये देखो दोस्तों, हमारी चैन अभी थोड़ी बहुत और लूज हुई और टाइट हुई है, ये देखो आपको दिख रहा होगा। ये देखो इधर आ जाओ भाई, इधर दिखा भाई कैमरामैन एक बार। ये देखो दोस्तों, हमारी ये चैन है जो
ये वाली चैन है, ये देखो अभी थोड़ी और प्ले कम हुई है। अभी इसको थोड़ा सा और टाइट करेंगे, ऐसे आपको दिख रहा होगा चैन भी बिल्कुल और टाइट होने लग रही है। ये देखो दोस्तों, ये हमारी चैन टाइट हो गई है, लेकिन हमें इतनी चैन टाइट नहीं करनी जैसे हमारी इतनी ये है। ये बहुत ज़्यादा अब मेरे को जो फील हो रहा है वो बता रहा हूँ भैया मैं आपको। ये देखो, ये इतनी चैन थोड़ी और टाइट होगी। ये देखो, इतनी चैन टाइट हो जानी चाहिए थोड़ा, जैसे आपको जितना ही फील हो। हम तो जैसे हमें फील हो रहा भाई, हम तो वैसे बता रहे हैं, लेकिन जैसा आपको पता लगे, जैसा लगे आपको। इधर दिखा दे भाई एक बार। अब देखो भाई, हमारी चेन इस पे आई है। ये देखो 2 1 2 1.5 डंडा और कूद के आई है भाई चैन हमारी। आपको ये मार्क दिख रहा होगा, जरा कैमरामैन जी यहाँ से दिखा भाई, यहाँ से दिखा, इधर से आपको दिख रहा होगा ये बिल्कुल। ये देखो, इस नट की सीध में ये जो मार्क है जहाँ मेरे नाखून है, इसकी सीध में है बिल्कुल ये एक। और इधर भी दिखा दे भाई एक बार, इधर दिखा दे भाई कैमरामैन। ये देखो दोस्तों, जो ये हमारा ये है, ये भी इसकी बिल्कुल सीध में ही है। ये देखो दोस्तों, पूरा 1.5 डंडा ये भी कूद के आई है। और देखो टायर बिल्कुल फ्री है दोस्तों। थोड़ा सा और लूज कर लेंगे इसको। हाँ, अभी सही है दोस्तों। देखो अभी मेरे को सही फील हो रहा है, बाइक की चैन ओके है। अभी देखो चैन से ही पता लग रहा है कि चैन ओके है। तो आइए दोस्तों, अभी हम इसे आपको बताते हैं कि कैसे टाइट होती है और कैसे। आपको बता दिया कि कैसे टाइट होती है, लेकिन अभी बताएंगे इसको लूज भी। लूज थी, टाइट बता दिया आपको टाइट कैसे होती है। अभी आपको बताते हैं कि इसको जोड़ते कैसे हैं दोबारा। आइए दोस्तों, हम आपको बताते हैं दोबारा से। सबसे पहले हमें क्या करना है, इस नट पे ऐसे लगा लेना है। कोई भी चीज़ इसमें इस नट में घुसा लेनी है जो कि इसको घूमने ना दे। जो ये नट दिख रहा है दोस्तों आपको सामने, इस पे इधर दिखा भाई कैमरामैन एक बार। जो आपको ये वाला नट दिख रहा है, इसमें एक होल है इधर भी और इधर भी। हमें इसमें ऐसे ये पेचकस फंसा लिया मैंने। देखो अभी ये घूम रहा है ना, ये इसकी मान लो मतलब ये इसकी गांठ है एक। और आपको दिखाई दे रहा होगा, इधर से भी दिखा दे भाई कैमरामैन एक बार। इस नट को टाइट कर लेंगे हम ताकि किसी भाई को दिक्कत ना हो। इस वाले नट को दोबारा से टाइट कर लेंगे भाई हम ऐसे। और ये थोड़ा सा टाइट होने के बाद हमें क्या करना है, 24 के पन्ने के साथ दोबारा से उसी 24 वाले नट को टाइट कर लेना है जो हमने लूज किया था। दिखा दे भाई एक बार कौन सा नट लूज किया था, कौन सा टाइट करें दोबारा। ये वाला नट भाई, ये वाला जो नट है, ये वाला हम दोबारा से टाइट कर लेंगे 24 के पन्ने के साथ ऐसे दोस्तों। तो देखो दोस्तों, मैंने ये चैन टाइट कर दी है बिल्कुल, ये ओके हो गई है। अभी इसमें तेल पानी कर देंगे, ओके हो जाएगी गाड़ी। ये देख लो दोस्तों, हमने ये यहाँ पे ये 24 का नट टाइट कर दिया। अभी हम दोबारा से 17 का ये होल वाला नट टाइट करेंगे बिल्कुल अच्छी तरह। ये देखो अभी ये फ्री है। ये देखो दोस्तों, जो इस वाले नट की जो आगे डिबरी आपको दिख जाएगी, इस नट को हम टाइट कर देंगे ऐसे। ये देखो दोस्तों, मैंने नट बिल्कुल टाइट कर दिया है, ये भी बिल्कुल जाम हो गया है। और अब देखो टायर बिल्कुल फ्री है, ओके रिपोर्ट, चैन घूम रही है। ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा तेल होगा, अब ये हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो अभी देखो आप जो ये 10 नंबर की डिबरी दिख रही होगी आपको पीछे, इसको भी इस पे ज्वाइंट कर देंगे ऐसे, ताकि ये 13 नंबर की डिबरी पीछे ना आए। और इधर से भी इसको ऐसे ही टाइट कर देंगे ताकि ये वाली डिबरी पीछे ना आए। देखो दोस्तों, आपको ये डिबरी दिख रही होगी, जो ये लूज दिख रही है आपको, ये तो लूज होगी नहीं, पीछे वाली ये लूज है। तो इसको भी हम ऐसे टाइट कर देंगे अच्छी तरह। कहाँ गया भाई, इसको हम ऐसे, इसको भाई हम ऐसे टाइट कर लेंगे अच्छी तरह। और इधर से भी इसको ऐसे ही टाइट कर लेंगे बिल्कुल जैसे मैंने किया दोस्तों, ऐसे ही आप भी टाइट कर लेना। इधर से एक बार और हाथ लगा लेंगे भाई। तो देखो दोस्तों, मैंने ये दोनों नट टाइट कर दिए 10 नंबर के बोल्ट। और ये चैन भी हमारी ओके हो गई है। ये चैन गार्ड देखो गंदगी है थोड़ी, इसमें वॉशिंग हो जाएगी थोड़ी देर में, अभी वॉशिंग करवा देंगे। चैन ब्रेक सब चीज से ओके हो गई है भाई गाड़ी। अभी हम बताते हैं आपको इसको दोबारा से कैसे जोड़े, जैसे खोल लीजिए। तो दोस्तों हम बताते हैं आपको।
तो दोस्तों आपने जैसा देखा कि हमने ये चैन का लॉक होता है भाई। अगर आपकी चैन टूट जाए या निकल जाए तो इस लॉक की खराबी मानो, ये लॉक खराब है आपका तो ये चैन टूट सकती है यहाँ से, लेकिन हमारी टूटेगी। मैंने नया लॉक डाला है अभी। तो देखो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि हमने चैन गार्ड अब लगाने जा रहे हैं। ये इसको इन नटों की सीध में ऐसे डाल के, ये देखो दोस्तों हमारा ये नट भी सीधा आ गया है, ये नट भी सीधा आ गया और ये नट भी सीधा आ गया है। अभी हम क्या करेंगे, जो नट जहाँ था वहीं लगा देंगे। ये वॉशर वाला नट इधर था तो हम इसको भी इधर लगा देंगे ऐसे। इस नट को भी दोस्तों ऐसे लगा लेंगे जैसे अभी लगा रहे हैं, जैसे खोले थे दोस्तों आपने। ये देखो अभी हम लगा रहे हैं। ये एक नट ये लग गया दोस्तों, और एक नट इधर लगाएंगे पहले। एक नट ये लग गया दोस्तों, और एक नट ये लगा लेंगे। यहाँ वाला जो हमने खोला था ये इधर लग गया दोस्तों, यहाँ पे ऐसे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, जैसे हमने अभी इसको टाइट कर लिया चैन गार्ड को, चैन गार्ड के नटों को। एक नट इधर था जिस पे हम टाइट कर रहे हैं अभी। एक नट ये होगा भैया अभी, और एक नट ये होगा दोस्तों। ये देखो दोस्तों अभी। तो देखो दोस्तों हमारी चैन बिल्कुल ओके हो चुकी है। देखो बिल्कुल फ्री घूम रहा है टायर। और देखो ये जो चैन है ये इसके नीचे गिरी हुई थी, अभी देखो ये कहाँ है, ये ओके हो चुकी है चैन। देखो यहाँ पे ऐसे चैन हो जानी चाहिए। और अभी हम इसमें तेल करेंगे। तो दोस्तों आपने देखा कि घर पे ही चैन हमने टाइट कर ली है अभी। और जैसे मैं हमने किया है ऐसे ही करते रहना। और वीडियो को भाई लाइक कराया करो, शेयर कराया करो भाई। शेयर का बटन दे रखा है भाई इसमें यूट्यूब वालों ने। और इसको चैनल को सब्सक्राइब कराया करो भाई, और कमेंट कराया करो भाई बिल्कुल वीडियो आपको कैसी लगी कैसी नहीं लगी। अच्छा भाई धन्यवाद। मतलब जोर लगा दे भाई वीडियो का, मतलब कहने का मतलब यो है फुल सपोर्ट तय जो किसी ने कहा करे जी जानता भाई अंकित आपके साथ है, हम वीडियो वाले भैया आपके साथ है ऐसा बोल गया भाई। वीडियो में सब्सक्राइब कर दिया करो, दुम उठा दे भाई सारे को भाई।